हेलो फ्रेंड्स, जागृति वेज फूड में आपका स्वागत है और मैं हूं जागृति भट्ट। आज हम बनाएंगे बेर का सलाद। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है फ्रेंड्स और एकदम झटपट बन जाएगा। तो यहाँ पे बेर को हमने चॉप कर लिया है और ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बड़े से बाउल में हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे तेल, नमक, काला नमक और यहाँ पे चीनी डाल दी, नींबू का रस डाल देंगे और यहाँ पे मरी पाउडर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़े से धनिया पत्ते और अभी हम इसमें डालेंगे टमाटर। तीनों कलर के कैप्सिकम हमने यहाँ पे लिए हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो ले। और यहाँ पे हमने कैबेज ली है, ग्रीन कैबेज। आपके पास रेड कैबेज अवेलेबल है तो आप उसका उपयोग कर सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा कलर दिखेगा। यहाँ पे थोड़ी सी रोज़ पेटल्स हमने ली है, वो डाल देंगे। और अभी हमने कट किए हुए बेर डाल दिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद तुरंत ही इसे सर्व करें। जब भी सर्व करना हो तभी सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ जागृति वेज फूड पर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।